السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أهلا وسهلا اقرأ معهد الحافظات إشاور شاري ورسل جمعة علي أول مضمون تفسير سورة الروم آج کا ہمارا سبق سورة روم آیت نمبر 51 سے ہی ترجمہ دیکھیں بسم الله الرحمن الرحيم ولئن أرسلنا ريحا فرعوه مصفرا لولوا من بعده يكفرون ولئن أرسلنا اگر ہم بھیجے ريحا ایک ہوا فرعوه پھر دیکھے مصفرا لولوا من بعده وہ کیتی کو کے زر پڑ گئی من بعده يكفرون تو لگے اس کی پیچھے ناشکری کرنے فَإِنَّكَ لَا تُسْمِعُ الْمَوْتَى سو تو نہیں سنا سکتا مردوں کو وَلَا تُسْمِعُ السُمَّتْ دُعَاءَ اور نہیں سنا سکتا بہروں کو پکارنا اِذَا وَلَّوْ مُدْبِرِينَ جبکہ وہ پیٹ پیر لیں وَمَا آنتَ بِحَادِ الْعُمِيِّ اور نہ تو راہ سجائے اندھوں کو آن ضلالتِهِمْ ان کے بٹکنے سے تُسْمِعُ تو نہیں سنا سکتا الا مگر من یؤمنو ان لوگوں کو جو یقین رکھتے ہیں بھی آیاتنا ہماری باتوں پر فہم مسلمون سو وہ مسلمان ہوتے ہیں اللہ الذی اللہ تعالی وہی ذات ہے خلقکم جس نے بنایا تم کو من ضعف کمزوری سے ثم جعل من بعد ضعف پھر دیا کمزوری کے بعد قوتا زور ثم جعل من بعد قوت پھر زور کے پیچھے کمزوری ضعفا کمزوری و شیبہ اور سفید بال بناتا ہے یخلق جو کچھ بناتا ہے جو کچھ وہ چاہے وہ هو العلیم اور سب کچھ جانتا ہے القدیر اور قدرت والا ہے ویوم تقوم الساعۃ اور جس دن قیامت قائم ہوگی یقسم المجرمون قسمیں کہیں گے گناہگار لوگ ما لبثوا غیر ساعۃ کہ نہیں رہے ایک گھڑی سے زیادہ کذلک اسی طرح کانوا یؤفکون وہ اسی طرح تے الٹے جاتے وقال الذین اوتوا العلم اور کہیں گے وہ لوگ جن کو علم سمجھ دی گئی تھی والایمان اور یقین لقد لبثتم فی کتاب اللہ یقیناً تمہارا ٹھہرنا تھا اللہ تعالیٰ کی کتاب میں الی یوم البعث اٹھنے کے دن تک فہذا یوم البعث سو یہ دن ہے یہ اٹھنے کا دن ہے ولکنکم لیکن تم لوگ کنتم لا تعلمون تم لوگ سمجھ نہیں رکھتے جانتے نہیں فیومئذ سو اس دن لا ينفع الذین ظلموا فائدہ نہیں دے گا ان لوگوں کو جو ظالم ہیں معذرتهم ان کی عذر پیش کرنا ولا یستعتبون اور نہ ان سے توبہ طلب کی جائے گی ولقد ضربنا للناس اور ہم نے بیان کی لوگوں کے لیے فی ھذا القرآن اس قرآن میں من کل مثل ہر طرح کی مثال ولئن جئتهم بآیۃ اور جو تو لائے ان کے پاس کوئی آیت لیقولن الذین تو ضرور کہیں گے وہ لوگ کفروا جو کافر تھے ان انتم الا مبتلون تم سب جھوٹ بناتے ہو کذالک یتبع اللہ اسی طرح مہر لگا دیتا ہے اللہ تعالیٰ علی قلوب الذین ان لوگوں کے دلوں پر لا یعلمون جو سمجھ نہیں رکھتے فاصبر پس تو صبر کر ان وعد اللہ بے شک اللہ تعالیٰ کا وعدہ حق ان یہ سچ ہے وَلَا يَسْتَخِفَّنَّكَ الَّذِينَ اور پسلا نہ دے تجھ کو وہ لوگ لا یوقنون جو یقین نہیں رکھتے تفسیر دیکھیں وَلَئِنْ أَرْسَلْنَا رِيحًا فَرَأَوْهُ مُصْفَرًّا لَوَلُّوا مِنْ بَعْدِهِ يَكْفُرُونَ یعنی پہلے یہ کفار اور گناہگار مجرمین لوگ پہلے نا امید تھے بارش آئی زمین جی اٹھی خوشیاں منانے لگے اب اگر ہم اس کے بعد ایک ہوا چلا دیں جس سے کیتیاں خوش ہو کر زرد پڑ جائیں تو یہ لوگ فوراً پھر بدل جائیں اور اللہ کے سب احسان بلا کر ناشکری شروع کر دیں غرض ان کا شکر اور ناشکری سب دنیاوی اغراض کے تابع ہیں اور یہاں اس پر فرمایا کہ اللہ کی مہربانی سے مراد اللہ کی مہربانی سے مراد پا کر بندہ نڈر نہ ہو جائے یعنی بہادر نہ ہو جائے کہ اس کی قدرت رنگا رنگ ہے معلوم نہیں دی ہوئی نعمت کب
छीन ले। और शायद इधर भी इशारा है कि दीन की खेती दुनिया में सरसब्ज और शादाब होने के बाद फिर मुखालिफ हवा के झोंकों से मुरझा कर जर्द पड़ जाएगी। इस वक्त मायूस होकर हिम्मत नहीं हारनी चाहिए, यानी सब अल्लाह ताला को कुदरत है कि मुर्दा को जिंदा करे, तुमको यह कुदरत नहीं है। फैन नकला मौत वाला दुआ, अल्लाह ताला को सब कुदरत हासिल है कि मुर्दों को जिंदा करे, तुमको ये कुदरत नहीं है कि मुर्दों से अपनी बात मनवा सको या बहरों को सुना सको या अंधों को दिखला सको, खसूसन जब वो सुनने और देखने का इरादा भी ना करें। बस आप इनके कुफर से गमगीन ना हो, आप सिर्फ दावत तबलीग के जिम्मेदार हैं। कोई बदबख ना माने तो आपका इसमें क्या कसूर, आपकी बात वही सुनेंगे जो हमारी बातों पर यकीन रखते हैं। यहाँ पर मसला सिमाए मौता का जिक्र होता है। ये मसला है कि मुर्दा कोई कलाम सुन सकता है या नहीं। ये उन मसाइल में से है कि जिन्हें सहाबा कराम रिज़वानुल्लाह अलैहिम अजमईन का बाहम इख्तिलाफ रहा है। हज़रत अब्दुल्लाह इब्न उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु सिमाए मौता को साबित करार देते हैं और हज़रत उम्मुल मोमिनीन हज़रत आयशा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा इसकी नफ़ी करती हैं। इसीलिए दूसरे सहाबा और ताबईन में भी दो ग्रोह हो गए, बाज़ इस बात के कायल हैं और बाज़ नफ़ी के। ये मज़मून इन्हीं अल्फाज के साथ तीन सूरतों में आया है, एक सूरह नमल में, दूसरा सूरह रूम में और तीसरा सूरह फातिर में। इन तीनों आयतों में ये बात काबिल नज़र है कि इनमें से किसी में भी ये नहीं फरमाया कि मुर्दे सुन नहीं सकते, बल्कि तीनों आयतों में इस्मा यानी आप नहीं सुना सकते इसकी नफ़ी की गई है, सिमा की नफ़ी नहीं हुई। हज़रत अब्दुल्लाह इब्न उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु जो सिमाए अमवात के कायल हैं, इनका ये कौल भी एक सही हदीस की बिना पर है। हदीस शरीफ का मफहूम ये है कि जो शख्स अपने किसी मुसलमान भाई की कब्र पर गुजरता है जिसको वो दुनिया में पहचानता था और वो इसको सलाम करे, तो अल्लाह इस मुर्दे की रूह को इसमें वापस डाल देते हैं ताकि ये मुर्दा इसके सलाम का जवाब दे। तो इससे मालूम हुआ कि मुर्दे सुन सकते हैं। अल्लाह الذي خلقكم من ضعف ثم جعل من بعد ضعف قوة। यहाँ पर इंसानी ज़िंदगी के मुख्तलिफ अदवार ज़िक्र होते हैं, यानी बच्चा शुरू में पैदाइश के वक़्त बेहद कमज़ोर होता है, फिर आहिस्ता आहिस्ता इसमें कुव्वत आने लगती है, हद तक कि जवानी के वक़्त इसका ज़ोर इंतहा को पहुँच जाता है और तमाम कुव्वतें शबाब पर होती हैं, फिर इसकी उम्र ढलने लगती है और ज़ोर और कुव्वत के पीछे कमज़ोरी के आसार नुमाया होने लगते हैं, जिसकी आखिरी हद बढ़ापा है। इस वक्त तमाम आज़ा ढीले पड़ जाते हैं और इसकी कुव्वत ख़त्म होने लगती है। कुव्वत और ज़ौफ़ का ये सब उतार चढ़ाव अल्लाह ताला के हाथ में है, वो जिस तरह चाहे किसी चीज़ को बनाए और कुव्वत और ज़ौफ़ के मुख्तलिफ अदवार में से गुजार दे। इसी को कुदरत हासिल है और वो सब जानता है कि किस चीज़ को किस वक़्त तक किन हालात में रखना मुनासिब है। लिहाजा उसे खुदा की और उसी के पैगम्बरों की बातें हमेशा हमें सुननी चाहिए। फिर फरमाया वो योम तकुमसमुजरिमोना माला भी सुन रसा, यानी कब्र में या दुनिया में रहना थोड़ा मालूम होगा, यानी ये मुजरिमी लोग जब कयामत कायम होगी तो ये मुजरिमी लोग कस्में कहेंगे कि हमने दुनिया में या कब्र में तो इतना वक्त नहीं गुजारा। तो जब इन पर मुसीबत इनके सर पर कड़ी इनको नज़र आएगी तो कहेंगे कि अफसोस बड़ी जल्दी दुनिया की या बरज़ख की ज़िंदगी ख़त्म हो गई, कुछ भी मोहलत हमें ना मिली, जो ज़रा सी देर और इस अज़ाब अलीम से बचे रहते या दुनिया में कुछ ज़्यादा मुद्दत ठहरने का मौका मिलता तो इस दिन के लिए तैयारी करते, ये तो एकदम मुसीबत की घड़ी सामने आ गई। कज़ाए का कान हुई उफकून, यानी जैसे इस वक्त ये कहना झूठ और गलत होगा, इसी तरह समझ लो
इसी तरह समझ लो कि दुनिया में भी ये लोग गलत ख्यालात और उल्टी बातें किया करते थे। وقال الذين أوتوا العلم والإيمان لقد لبستم في كتاب الله إلى يوم البعث فهذا يوم البعث ولكنكم كنتم لا تعلمون। यानी मोमिनीन और मलाइका इस वक्त इनकी तरदीद करेंगे कि तुम झूठ बकते हो या धोखे में पड़े हो, जो कुछ कहते हो कि कब्र में या दुनिया में एक घड़ी सजारा ठहरना नहीं हुआ। तुम ठीक अल्लाह के इलम और इसकी खबर और लोह महफूज के नौशता के मुवाफिक कयामत के दिन तक टेरे, एक मिनट की भी कमी नहीं हुई। आज ऐन वादा के मुवाफिक वो दिन आ पहुँचा, अब वो देख लो जिसे तुम जानते और मानते ना थे। अगर पहले से इसके यकीन करते तो तैयार होकर आते और यहाँ की मुसरत देख कर कहते कि इस दिन के आने में बहुत देर लगी। बड़े इंतज़ार और इश्तियाक के बाद आया, जैसे कि मोमिनीन समझते हैं। फ़योमिल्लाफ़ल्लीना ظلموا معذرتهم ولا هم يستعذبون। यानी इस दिन इन ज़ालिमों को इनके उज़र पेश करना इनको कुछ फ़ायदा नहीं देगा और ना ही इनसे कोई माकूल उज़र पेश ये ना ये लोग कोई माकूल उज़र पेश कर सकेंगी जो इनके काम आए, और ना इनसे कहा जाएगा कि अच्छा तौबा कर लो और अपने इताअत से अपने परवरदिगार को राज़ी कर लो, क्योंकि इनका वक़्त गुजर चुका है, अब इनको हमेशा इनकी किए की सज़ा मिलेगी। वलक़द ज़रबना लिन्नासि फ़ी हाज़ा अल-क़ुरआन मिन कुल्लि मसल। यहाँ से फरमाते हैं कि इस वक़्त पछताएंगे और आज खुदा की खुशनूदी हासिल करने का मौका है। कुरान करीम कैसी अजीब मिसालें और दलील बयान करके तरह तरह से उनको समझाता है, पर उनकी समझ में बात नहीं आई। कैसी आयतें पढ़कर सुनाई या साफ से साफ मौजे दिखलाए, वो सुनकर और देखकर यही कह देते कि तुम यानी पैगंबर और मुसलमान सब मिलकर झूठ बना लाए हो। एक ने चंद आयतें बना ली और दूसरे ने इसकी तस्दीक कर ली, एक ने जादू दिखाया तो दूसरे ने इस पर ईमान लाने को तैयार हो गया। तुम लोगों ने यह मजहब अपने आप से बनाया हुआ है। كذلك يطبع الله على قلوب الذين لا يعلمون। यानी जो आदमी ना समझे ना समझने की कोशिश करे और जिद और इनाद से हर बात का इनकार करता रहे तो इसी तरह इसके दिल पर मोहर लगा दी जाती है और आखिरकार जिद और इनाद से इसका दिल इतना सख्त हो जाता है कि ये इसमें हक को कबूल करने की इस्तेदाद ही बाकी नहीं रहती। فَاصْبِرْ إِنَّ وَعْدَ اللَّهِ حَقٌّ وَلَا يَسْتَخِفَّنَّكَ الَّذِينَ لَا يُوقِنُونَ। यानी जब इन बदबख्तों का हाल ज़िद और इनाद के इस दर्जे पर पहुंच गया तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इनकी शरारतों से रंजीदा ना हो, बल्कि पैगंबराना सब्र और तहम्मुल के साथ अपने दावत और इस्लाह के काम में लगे रहें। अल्लाह ने जो आपसे फतह और नुसरत का वादा किया है यकीनन वो पूरा करके रहेगा, इसमें रत्ती बराबर भी तफावत नहीं हो सकता। आप अपने काम पर जमे रहें। ये बदअकीद और बेयकीन लोग आपको ज़रा भी आपके मकाम से नहीं हटा सकते। अल्हम्दुलिल्लाह सूरह रूम का इख्तिताम हो गया, इसके बाद सूरह लुक्मान को शुरू करते हैं। सूरह लुक्मान के तर्जुमे की तरफ देखें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सूरह लुक्मान ये मक्का में नाज़िल हुई और इसकी 34 आयतें हैं और 4 रुकुआत हैं। अलिफ लाम मीम, ये हुरूफ मुकद्दरात में से हैं। तिलका आयतुल किताबिल हकीम, ये आयतें हैं पक्की किताब की। हकीम जो हिकमत वाला है, हिदायत वाला है। हुदम व रहमतन, हिदायत है व रहमतन मेहरबानी है। लिल मुहसिनी, नेकी करने वालों के लिए। अल्लज़ीना युक़ीमूना सलाता, वो लोग जो नमाज कायम करते हैं। वह उतूनस ज़कता, और ज़कात अदा करते हैं। वहुम बिल आखिरत हम यकीनून, और वो है जो आखिरत पर इनको यकीन है। उलाइका अला हुदम मिर रब्बिहिम, ये वो लोग जो हिदायत पर हैं अपने रब की तरफ से। वो उलाइका हुमुल मुफ्लिहून, और ये लोग कामयाब हैं। वो मिनन्नास मन यश्तरी लहवल हदीस, और एक वो लोग हैं मयश्तरी के ख़रीदार हैं लहवल हदीस खेल की बातों की। लियुज़िल्लान सबीलिल्लाह, ताकि
गुमराह करें लोगों को अल्लाह के रास्ते से बग़ैर इल्म बग़ैर समझ बूझ के। वयतखिज़हा हुज़वन और ठहराए इसी को हंसी। उलाइका लहुम अज़ाबुम मुहीन वो जो है इनको ज़िल्लत का अज़ाब है। व इज़ा तुतला अलैही आयातुना और जब सुनाए इनको हमारी आयतें। वल्ला मुस्तकबिरन तो पीठ फेर लेते हैं तकब्बुर के साथ। कअन्नम यस्मा गोया कि नहीं सुना इन्होंने। कअन्ना फी उज़ुनैही गोया कि इनके कानों में। वक्रन इनके कान दोनों कान वक्रन बहरे हैं। फबशिरहु बिअज़ाबिन अलीम इनको खुशखबरी दे दर्दनाक अजाब की। इन्नल्लज़ीना आमनू बेशक वो लोग जो ईमान लाए। वामिलस्सालिहात उन्होंने कमाल किए। लहुम के लिए जन्नतुन नईम जन्नत के बाहात होंगे। खालिदीन फ़ीहा हमेशा रहेंगे इसमें। वअदल्लाहि हक़ा अल्लाह ताला का वादा सच्चा है। वह हुवल अज़ीज़ुल हकीम वो ज़बरदस्त हिकमत वाला है। ख़लक़स समावाति बग़ैर अमदिन बनाया आसमानों को बग़ैर सुतूनों के। तरौनहा के तुम उसको देखते हो। वअल्क़ा और रख दिए फ़िल अर्ज़ ज़मीन पर रवासी पहाड़। आ तमीद बिकुम ये कि तुमको लेकर झुक ना पड़े। वह बस सफ़ीहा और पहला दिए इसमें मैं कुल्ले दाबा हर तरह के जानवर। वह अनसलना मैंने समाए और हमने नाजिल किया आसमान से माँ अन पानी। फाम बतना फ़ीहा फिर उगाए ज़मीन में मैं कुल्ले जोज करें हर किस्म के जोड़े। हाजा खलकुल्लाही ये सब कुछ बनाया हुआ है अल्लाह का। फ़ारूनी अब दिखलाओ मुझे माज़ा खलकल्लज़ीना कि क्या बनाया है और लोगों ने मिन दूनिही अल्लाह के सिवा। बल ज़ालिमूना फ़ी ज़लालिम मुबीन बल्कि ज़ालिम लोग ये खुली गुमराही में हैं। यहाँ से इसकी तफसीर शुरू होती है। अलिफ लाम मीम ये हुरूफ मुकत्तियात में से ही इसका माना अल्लाह को मालूम है। इसका माना मालूम करने में हमें नहीं पढ़ना चाहिए। तिलका आयातुल किताबिल हकीम ये किताब ख़ास नेकी इख्तियार करने वालों के लिए सरमाए रहमत व हिदायत है क्योंकि वो ही लोग इससे फ़ायदा उठाते हैं जो ईमान लाने वाले हों। वरना नफ्स नसीहत के लिहाज से तो तमाम जिन्स इंस के हक में हिदायत और रहमत बन कर आई हैं। अल्लज़ीन युक़ीमून अस्सलात व युतून अज़्ज़कात व हुम बिल आख़िरत हुम यूक़िनून इस आयत में मोमिनों की सिफत बयान की गई है। युकीमुन अस्सलात इनकी पहली सिफत ये बयान की गई है कि वो नमाज पर कायम रहते हैं यानी नमाज करना नहीं बल्कि नमाज को कायम करना कहा कि नमाज के वाजिबात फ़राइज़ और सुन्नत का ख्याल रखा जाए और मकरूह और मुफसदात से ख़ुद को बचाया जाए तो इसको नमाज का कायम करना कहते हैं। वही उतून ज़कात इस आयत में ज़कात का हुक्म है हालांकि आयत मक्की है। इससे मालूम हुआ कि असल ज़कात का हुक्म मक्का मुअज़्ज़मा ही में हिजरत से पहले आ चुका था और ये जो मशहूर है कि ज़कात का हुक्म हिजरत के दूसरे साल में नाफिज हुआ तो इससे मुराद निसाबों का तकर्रुर और मकदार वाजिब की तफसीलात और हुकूमत इस्लामिया की तरफ से इसकी वसूलियाबी और मसरफ़ पर खर्च करने का इंतज़ाम है। ये हिजरत के दूसरे साल में हुआ। उलाइका अला हुदम मिन रब्बिहिम व उलाइका हुमुल मुफ्लिहून यानी वो लोग जो नमाज को कायम करते हैं और ज़कात अदा करते हैं और आखिरत पर यकीन रखते हैं तो यही लोग हिदायत पर हैं और यही लोग कामयाब हैं। मुमिनन्नास मन यश्तरी लहव अल हदीस लियुज़िल्ला अन सबीलिल्लाहि बिग़ैर इल्मिन इस आयत में अल्लाह ताला ने मुहसिनीन के मुकाबले में बदबख्त लोगों का अंजाम जिक्र किया कि लफ्ज़ इश्तरा के लघु माना खरीदने के हैं और बाज़ औक़ात एक काम के बदले दूसरे काम को इख्तियार करने के लिए भी लफ्ज़ इश्तरा इस्तेमाल किया जाता है। यहाँ पर आयत नंबर 6 की शान नज़ूल जिक्र होती है। इस आयत का शान नज़ूल एक ख़ास वाक़िया है कि नज़्र इब्न हारिस मुशरिकीन मक्का में से एक बड़ा ताजर था और तिजारत के लिए मुख्तलिफ मुल्कों का सफ़र करता था। वो मुल्क फ़ारस से शाहान अजम किसरा वगैरह की तारीखी किस्से ख़रीद कर लाता
और मक्का के मुशरिकीन से कहता है कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तुमको कौम आद व समूद वगैरह के वाकयात सुनाते हैं, मैं तुम्हें इनसे बेहतर यानी इस्फंदियार और रुस्तम वगैरह और दूसरे शायर फारस की किस्से सुनाता हूँ। रिकॉर्डिंग दरमियान की तार आ गई। कि मैं तुम्हें इनसे बेहतर इस्फंदियार और रुस्तम और दूसरे शायान फारस के किस्से सुनाता हूँ। ये लोग इसके किस्से को शौक और रोबत से सुनने लगे क्योंकि इनमें कोई तालीम तो थी नहीं जिस पर अमल करने की मेहनत उठाने पड़े, सिर्फ लजीज किस्म की कहानियाँ थी। इसकी वजह से बहुत से मुशरिकीन जो इससे पहले की रोगबत रखते और चोरी चोरी सुना भी करते थे, उन लोगों को कुरान से एराज का बहाना हाथ आ गया। दौरे मंसूर में हज़रत इब्ने अब्बास रज़ियल्लाहु अन्हु से रवायत है कि मस्कूर सदर ताजिर यानी नज़र इब्ने हारिस ये बाहर से एक गाने वाली कनीज़ ख़रीद कर लाया था और उसके ज़रिए से लोगों को कुरान सुनने से रोकने की ये सूरत निकाली कि जो लोग कुरान सुनने का इरादा करें अपनी इस कनीज से उनको गाने सुनवाता था और कहता था कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तुमको कुरान सुनाकर कहते हैं कि नमाज़ पढ़ो, रोज़ा रखो और अपनी जान दे दो ये वगैरह वगैरह, जिसमें तकलीफ ही तकलीफ है, आओ ये गाना सुनो और जश्न मनाओ। अब यहाँ पर लहवल हदीस के माना क्या है तो इसकी तफसीर बयान करते हैं कि लहवल हदीस में लफ्ज़ हदीस तो बातों और किस्सों कहानियों को के माना में है और लहवा के माने लहू के माने गफलत में पढ़ने के हैं। जो चीज़ें इंसान को ज़रूरी कामों से गफलत में डाले वो भी लहू कहलाती है। बाज़ औक़ात ऐसे कामों को भी लहू कहा जाता है जिसका कोई ख़ास फ़ायदा ना हो बल्कि सिर्फ दिल बहलाने का सामान हो। हज़रत इब्ने अब्बास और हज़रत मसऊद और हज़रत जब्बार रिज़वानुल्लाह अलैहिम अजमईन की एक रिवायत में इसकी तफसीर गाना बजाने से की गई है और बाज़ मुफस्सिरीन के नज़दीक लहुल हदीस आम है। तमाम वो चीज़ें जो इंसान को अल्लाह ताला की इबादत से और याद से गफलत में डाले इसमें गाने बजाने और मौसीकी सब दाखिल हो गए। यहाँ पर फिर फरमाते हैं वह इज़ात अलैहि आयातुना वल्ला मुस्तकबिरन कान लम यस्मअहा कान नाफी उज़ुनैहि वक़्रा फ़बशिरहु बिअज़ाबिन अलीम। फरमाया कि वो लोग जिन पर हमारी आयत तिलावत की जाए उनको हमारी आयत सुनाई जाए तो वो उसको अपनी तकब्बुर और गरूर की वजह से सुनना नहीं चाहता बल्कि वो बहरा बन जाता है, गोया कि इसने सुना ही नहीं है और ये गोया कि ये बहरा है ये नहीं सुन सकता। तो इन लोगों के लिए दर्दनाक अजाब का ऐलान किया जा रहा है
और वो लोग जो ईमान लाए और उन्होंने नेक आमाल की, अल्लाह ताला के हुक्म को माना, तौहीद और रिसालत को माना, तो उनके लिए जन्नत के बागात होंगे और ये लोग हमेशा इस बागात में रहेंगे। वादल्लाहि हक़्क़ा, यानी अल्लाह ताला का वादा हक है, कोई कुव्वत इसको वादा पूरा करने से नहीं रोक सकती, ना किसी से वो बेमौका वादा करता है। खलक़ अस्समावात बग़ैर अमदिन तरौनहा वअल्क़ा फ़िल अर्ज़ि रवासिया। नहवी तरकीब के अतबार से इस इबारत के दो मफहूम हो सकते हैं। पहला मफहूम ये कि यह तरौनहा को अमद की सिफत करार दे दिया जाए और इसकी ज़मीर अमद की तरफ राजी की जाए, तो ये माना होंगे कि अल्लाह ताला ने आसमानों को पैदा किया बग़ैर सतूनों के, जिनको तुम देखते हो, यानी अगर सतून होते तो तुम इनके इनको देखते, जब सतून नज़र नहीं आते तो मालूम हुआ कि ये आसमान के अज़ीमुश्शान छत बग़ैर सतूनों के बनाई गई है। और ये तफसीर हसर बसरी और कदादा रहमुल्ला से मनकूल है। दूसरा मफहूम इसका ये है कि तरौनहा की ज़मीर असमावात की तरफ राज है और ये जुमला मुस्तकिल करार दिया जाए, माना ये हों। आखिर दावाना अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन। सबक अच्छी तरीके से याद करें और आगे दो रुकूआत का मुताला करें। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।